1 बराबर नजीक लाइट पे। सर एक राउंड में 5 पॉइंट होता है, दूसरे राउंड में 1 mm, तीसरे राउंड में 1.5 mm, ये चौथे राउंड में 2 mm, ये पाँचवें राउंड में 2.5 mm हो गया सर। ओके। और सर यहाँ देखो ये मोटर ऑन और एक क्रिम्पिंग ऑन। हाँ सोच नाम को। ओके सर, पाइप कर ले, नीचे दिखा ले, तो नहीं नीचे दिखा ले। देखिए सर